विश्वनाथ को सुमिर मन, धर गणेश का ध्यान। भैरव चालीसा रचूं, कृपा करहु भगवान। बटुकनाथ भैरव भजू, श्री काली के लाल। चितरमल पर कर कृपा, काशी के कुतवाल। जय जय श्री काली के लाला, रहो दास पर सदा दयाला। भैरव भीषण भीम कपाली, क्रोधवंत लोचन में लाली। कर त्रिशूल है कठिन कड़ाला, गल में प्रभु मुंडन की माला। कृष्ण रूप तन वर्ण विशाला, पीकर मद रहता मतवाला। रुद्र बट्टू भक्तन के संगी, प्रेतनाथ भूतेश भुजंगी। त्रैलतेश है नाम तुम्हारा, चक्रतुंड अमरेश पियारा। शेखर चंद्र कपाल बिराजे, स्वान सवारी पे प्रभु गाजे। शिवन कुलेश चंड हो स्वामी, बैजनाथ प्रभु नमो नमामि। अश्वनाथ क्रोधेश बखाने, भैरव काल जगत ने जाने। गायत्री कहें निमिष दिगंबर, जगन्नाथ उन्नत आडंबर। क्षेत्रपाल 10 पाण कहाए, मंजुल उमानंद कहलाए। चक्रनाथ भक्तन हितकारी, कहें त्र्यंबक सब नर नारी। संहारक सुनंद तब नामा, करहु भक्त के पूरन कामा। नाथ पिशाचन के हो प्यारे, संकट मेटो सकल हमारे। कृत्यायु सुंदर आनंदा, भक्त जनन के काटहु फंदा। कारण लंबा आप भय भंजन, नमो नाथ जय जन मन रंजन। हो तुम देव त्रिलोचन नाथा, भक्त चरण में नावत माथा। वम अष्टांग रुद्र के लाला, महाकाल कालों के काला। ताप विमोचन हरिदल नासा, भाल चंद्रमा कर ही प्रकाशा। श्वेत काल अरुलाल शरीरा, मस्तक मुकुट शीश पर चीरा। काली के लाला बलधारी, कहाँ तक शोभा कहूँ तुम्हारी। शंकर के अवतार कृपाला, रहो चकाचक पी मद प्याला। शंकर के अवतार कृपाला, बटुकनाथ चेटक दिखलाओ। रवि के दिन जन भोगल गावे, धूप दीप नैवेद्य चढ़ावे। दर्शन करके भक्त सिहावे, दारुड़ा की धार पिलावे। मठ में सुंदर लटकत झावा, सिद्ध कार्य कर भैरों बाबा। नाथ आपका यश नहीं थोड़ा, कर में सुभग सुशोभित कोड़ा। कटी घूंघरा सुरीले बाजत, कंचनमय सिंहासन राजत। नार नारी सब तुमको द्यावही, मन वांछित इच्छा फल पावही। भोपा है आपके पुजारी, करे आरती सेवा भारी। भैरव भात आपका गाऊं, बार बार पद शीश नवाऊं। अब ही वार छी जन धाय, ऐला दीने रुदन मचाए। बहन त्यागी भाई कहाँ जावे, तो बिन को मोहि भात पिन्हावे। रोए बटुकनाथ करुणा कर, गए ही वारे में तुम जाकर। दुखित भई लादी बाला, तब हर का सिंहासन हाला।
व्याह का जिस दिन आया, प्रभु ने तुमको तुरंत पठाया। विष्णु कहीं मत विलंब लगाओ, 3 दिवस को भैर रजाओ। दल पठान संग लेकर धाया, ऐलादी को भात पिनाया। पूर्णास बहन की कीनी, सुर्ख चुंदरी सिर दर्दीनी। भाट भेरड़ा लौटे गुणग्रामी, नमो नमामि अंतर्यामी। जय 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 भैरव बटकू स्वामी, संकट टार कृपादास पर कीजिए, शंकर के अवतार।